अरे अरे देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर चल करके कहाँ पर आकर खड़ा हो गया है। अरे देखो, अरे बच्चों देखो, इसने तो देखो बच्चों चट्टान के बीच में रास्ता बनाया है ट्रैक्टर ने। अरे वाह, अरे बच्चों देखो, और चट्टान के बीच में एक और रास्ता, इसमें बच्चों अलग ट्रैक्टर खड़ा है। अरे वाह, और देखो बच्चों, चट्टान के बीच में एक और रास्ता अलग ट्रैक्टर ने बनाया है। और देखो बच्चों एक और देखो उधर भी। अरे इतने सारे रास्ते बनाए हैं बच्चों ट्रैक्टरों ने चट्टान के बीच में। लेकिन चट्टान पर तो बच्चों ट्रैक्टर चढ़ नहीं सकता, इसीलिए इन्होंने रास्ता बनाया है। अरे रास्ता किस लिए बनाया है? इधर क्या लेने के लिए आए हो? मिट्टी तो तुमको उस तरफ मिल जाती। अरे अरे देखो बच्चों, इन ट्रैक्टरों की यहाँ ट्रॉलियाँ रह गई थी। इन्होंने देखो ट्रॉलियों को ले जाने के लिए बच्चों देखो चट्टान से रास्ता बनाया है। अरे वाह, बहुत बढ़िया। आप देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर अपना ट्रॉलियों को लेकर के जाएंगे। अरे वाह, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर अपना ट्रॉली को लेकर के जाएगा। अरे रुको ट्रैक्टर, तुम अपनी ट्रॉली में मिट्टी भी लेकर जाओ यहाँ से। बहुत बढ़िया, अब जाओ। अरे जाओ ट्रैक्टर, अब ले जाओ। ओह वाह, गया बच्चों एक और ट्रैक्टर। अब तो देखो यहाँ पर बच्चों जो दूसरा वाला ट्रैक्टर है, चट्टान से रास्ता बनाया है बच्चों इसने भी। ये भी अपना ट्रॉली को लेने के लिए आया है बच्चों। देखो, इसका भी हम ट्रॉली को जोड़ देंगे। बहुत बढ़िया, और ये भी लेकर के जाएगा बच्चों मिट्टी। बहुत बढ़िया। वाह देखो बच्चों, ये भर गया ट्रॉली। अरे जाओ ट्रैक्टर, तुम भी ले जाओ अपना ट्रॉली को मिट्टी के साथ। अरे वाह, अब किसका बारी है बच्चों? नेक्स्ट ट्रैक्टर का। आ जाओ ट्रैक्टर, जल्दी से तुम भी आ जाओ। ओ देखो बच्चों, ये आ गया ट्रैक्टर। बहुत बढ़िया, चलो इसका भी ट्रॉली जोड़ देंगे। वाह, और बच्चों ये भी मिट्टी लेकर के जाएगा। बहुत बढ़िया, देखो। अरे वाह बच्चों, इस ट्रॉली को भी हम पूरा भरेंगे मिट्टी से। बहुत बढ़िया बच्चों, ये भर गया ट्रॉली। अरे जाओ ट्रैक्टर, अच्छे से लेकर के जाओ। अरे बहुत बढ़िया बच्चों, एक और ट्रैक्टर गया। आप तो देखो, इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। आ जाओ ट्रैक्टर, तुम भी जल्दी से। अरे वाह, बहुत बढ़िया, इसका भी ट्रॉली जोड़ेंगे बच्चों। बहुत बढ़िया, आप चलो, इसमें भी हम मिट्टी भरेंगे बच्चों। ये देखो, बहुत बढ़िया, अच्छी से मिट्टी भरती जाएंगे बच्चों। वाह, और भरेंगे। बहुत बढ़िया बच्चों, ये भर गया देखो मिट्टी। जाओ ट्रैक्टर, तुम भी ले जाओ मिट्टी को, अच्छे से लेकर जाना। वाह, बहुत बढ़िया। आज तो देखो बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। आ जाओ ट्रैक्टर, तुम भी चट्टान के इस तरफ से अपना ट्रॉली को लेकर के जाओ। बहुत बढ़िया, और साथ में मिट्टी भी लेकर के जाओ। देखो बच्चों, मिट्टी को भी भर देते हैं ट्रॉली में। बहुत बढ़िया, और भरेंगे। ये देखो, बहुत बढ़िया बच्चों, ये भर गया ट्रॉली। जाओ ट्रैक्टर, तुम भी ले जाओ अब। बहुत बढ़िया, देखो बच्चों, यहाँ से चट्टान से रास्ता बना करके सभी ट्रैक्टर अपने ट्रॉलियों को लेकर के गए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।